Welcome to the yet another session on computer networks. The topic of today's discussion is signal. First of all, we will discuss the definition of the signal, its structure, and then we will discuss the types of the signals that are of two types, analog and digital. Then we will discuss the advantages and disadvantages of each type of signal and the characteristics of the analog and digital signal. Let's start the discussion with the definition of the signal. In general, signal can be defined as a function that conveys or transmits the information of an event. So it means signal ek function hai jo किसी इवेंट की इंफॉर्मेशन को कन्वे करता है. जैसे फॉर एग्जांपल क्लास में स्टूडेंट से हमने पूछा कि कल कौन कौन आया था, कौन कौन नहीं आया था, तो रेज योर हैंड्स जो कल आया था. तो जैसे स्टूडेंट्स ने हाथ खड़े किए, दैट इज बेसिकली अ सिग्नल दैट इज कन्वेइंग द इंफॉर्मेशन ऑफ यस्टरडेज इवेंट दैट इज क्लास, कि कौन कौन प्रेजेंट था. आपने अपना सर हिलाया, दैट इज अगेन अ सिग्नल, दैट इज अगेन यू आर कन्वेइंग द इंफॉर्मेशन ऑफ सम इवेंट. सो सिग्नल रेफर्स टू द फंक्शन दैट कन्वेज द इंफॉर्मेशन ऑफ एन इवेंट. इन कंप्यूटर नेटवर्क्स द सिग्नल इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट. सो बिकॉज इन कंप्यूटर नेटवर्क्स द मेन पर्पज ऑफ establishing the computer network is to exchange the data between two computers. Now let's assume that we have two computers here, computer number one and computer number two, and we have established the computer network of these computers. So the main purpose of establishing this network is to transmit the data or information, or to exchange the data or information available on the computer systems. तो अब मान लीजिए, सपोज वी हैव डेटा 1010 अवेलेबल ऑन कंप्यूटर नंबर 1 एंड वी वांट टू ट्रांसमिट दिस डेटा टू मशीन नंबर 2 बाय यूजिंग आवर ट्रांसमिशन मीडिया. एंड लेट्स अज्यूम दैट वी आर यूजिंग अ वायर्ड मीडिया, एंड इन वायर्ड मीडिया आल्सो वी आर यूजिंग द ट्विस्टेड पेयर केबल. So you cannot transmit this data or information directly on the twisted pair cable, because the twisted pair cable is basically designed and developed to carry the voltage. It's basically a signal. So first of all, we need to convert this data or information into the form of signal. Ab kyunki we are using the twisted pair cable and it is meant to carry the voltage. तो अब इस डेटा को जो हम सिग्नल में कन्वर्ट करेंगे, वो सिग्नल किस फॉर्म में होगा? इलेक्ट्रिकल पल्सेस, क्योंकि हम ट्रांसमिशन मीडिया कौन सा यूज कर रहे हैं? ट्विस्टेड पेयर केबल. सो अब सिग्नल की क्या इंपॉर्टेंस होगी कंप्यूटर नेटवर्क में? कंप्यूटर नेटवर्क हमने इस्टेब्लिश किया था टू ट्रांसमिट द और टू एक्सचेंज द डेटा और इंफॉर्मेशन, लेकिन उस डेटा और इंफॉर्मेशन को हमें सबसे पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा सिग्नल में. और सिग्नल भी आपके पास, आई मीन दिस सिग्नल कैन बी इलेक्ट्रिकल पल्सेस, इट कैन बी लाइट, और इट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. अब ये किस फॉर्म में होगा? इट डिपेंड्स अपॉन द ट्रांसमिशन मीडिया. इफ यू विल बी यूजिंग ट्विस्टेड पेयर केबल और कोएक्सियल केबल, देन the signal will be in the form of electrical pulses. And if you will be using fiber optics as a transmission media, then this signal will be in the form of light. And if you are using wireless media, then this signal will be in the form of electromagnetic waves. In case of electrical pulses, the signal is represented as a change in voltage over a period of time, and this change occurs when the voltage begins at the level zero and it increases until it reaches its highest point, and after reaching the highest point it's again start to drop
down to its lowest level. So, in general, signal is a function that conveys the information of an event. And in computer networks, in communication networks, the data is converted into the signal to transmit from one computer to the other computer. And this signal can be in the form of electrical pulses, light, or electromagnetic waves. Now, based upon the form, means based upon the structure of the signal, it can be of two types, analog and digital. In analog, the structure is in the form of sine wave. And in case of digital signal, the structure of the signal will be in the form of square wave. तो दो तरह के ही इसके स्ट्रक्चर या फॉर्म्स हो सकते हैं. द फर्स्ट वन इज साइन वेव एंड द सेकंड वन इज स्क्वायर वेव. टॉकिंग अबाउट द टाइप्स ऑफ द सिग्नल कैन बी ऑफ टू टाइप्स, एनालॉग सिग्नल एंड डिजिटल सिग्नल. इन एनालॉग सिग्नल द सिग्नल चेंजेस कॉन्टिन्यूसली ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. तो अब जो आपका एनालॉग सिग्नल में है, जो सिग्नल की वैल्यू है, जो सिग्नल का जो लेवल है, इट विल कॉन्टिन्यूसली बी चेंज विद रिस्पेक्ट टू टाइम. अब सपोज कीजिए, अब ये हमारा ग्राफ है, एक्स एक्सिस पे हमारे पास है टाइम और वाई एक्सिस पे है हमारे पास वैल्यू, द वैल्यू ऑफ द सिग्नल. तो अब ये वोल्ट्स में भी हो सकता है, एम्पियर्स में भी हो सकता है, वॉट्स में भी हो सकता है. तो एक्स एक्सिस पे है आपके पास टाइम और वाई एक्सिस पे है वैल्यू. नाउ द सिग्नल इज स्टार्टिंग फ्रॉम द वैल्यू जीरो एंड विद रिस्पेक्ट टू टाइम द वैल्यू इज कॉन्टिन्यूसली चेंजिंग. दिस इज द बेसिक नेचर ऑफ द एनालॉग सिग्नल. इन एनालॉग सिग्नल द वैल्यू ऑफ द सिग्नल चेंजेस कॉन्टिन्यूसली विद रिस्पेक्ट टू टाइम. And these values can have, the values that are changing with the time can have infinite numbers. It can have infinite values. For example, 0 se start hua, suppose kijiye, ye hai 0.1, ye hai 0.12, hai na? Phir aa gaya 0.13, phir aa gaya 0.14, to phir aa gaya, aise so on, up chale gaye, up to 1. So 1 is the peak. This is the highest value. After reaching the highest value, it will start decreasing again to its lowest value. This is the lowest value. This is the highest value. So in analog signal, the value changes with time continuously. And changing values can have number of values. Now, these analog signal have some characteristics, has some characteristics also. जैसे हम human beings की बात करते हैं, तो जब हम बोलते हैं human beings, तो human beings के कुछ अपने characteristics होते हैं. For example, every human being has two eyes, one nose, two ears, two hands, है ना? तो इसी तरह से analog signal जो है, उसके भी कुछ characteristics होते हैं. तो जो एनालॉग सिग्नल है उसके चार कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं एंड दीज कैरेक्टरिस्टिक्स आर एम्पलीट्यूड, पीरियड, फ्रीक्वेंसी एंड फेज. तो ये चार कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं एनालॉग सिग्नल के. तो आइए अब डिस्कस करते हैं कि ये चार कैरेक्टरिस्टिक्स होते क्या हैं. द फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द सिग्नल इज एम्पलीट्यूड. नाउ द एम्पलीट्यूड रेफर्स टू the height of the signal at given time. Matlab, height means the value. You can also observe this thing from this diagram. Again, on x-axis we have the time and time is changing, and on y-axis we have the amplitude. Now we need to know this amplitude. What is this amplitude? So amplitude can be defined as
the height of the signal at the particular time. So, maan lijiye, this is zero. Let's assume this is T1. So, amplitude means the height of the signal at a given time. So, given time pe signal ki height kitni hai. Let's assume this is 1 volt. Let's assume. So, the amplitude of the signal can be defined as the value of the signal at given time. So basically, the height of the signal at the given time is called amplitude. For example, at time t1, amplitude is 1. At time t2, let's suppose this is time t2. So time t2 pe iski height hai itni. So let's say this is 0. So at time t2, amplitude is 0. Again, at time t1, let's assume this is 0.5. At t1 or t3, the amplitude is 0.5. So amplitude defines the height of the signal at given time. And the amplitude can be measured as in form of volts, amperes, or watts. Volt hoga in case of voltage, ampere hoga in case of current, and watts hoga in term of power. So amplitude can be defined as the height of the signal at the given time. Or we can say the value of the wave at the given time is called amplitude. And amplitude keeps on changing with respect to time. क्योंकि आपकी जो वेव एनालॉग सिग्नल है इसकी इसकी खासियत यही है कि ये चेंज होता रहता है विद रिस्पेक्ट टू टाइम. तो इट मींस अगर ये चेंज हो रहा है तो उसकी हाइट भी चेंज होगी, वैल्यू भी चेंज होगी. अगर हाइट और वैल्यू चेंज हो रही है तो इट मींस एम्पलीट्यूड चेंज हो रहा है. द सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक ऑफ एनालॉग सिग्नल इज पीरियड. नाउ period can be defined as the time taken to complete one cycle of the signal. Ab wahi cheez hai again, on x axis we have the time and on y axis we have the amplitude. Now period can be defined as the time required to complete one cycle, signal ka ek cycle. मतलब टाइम अब वन साइकिल क्या चीज होती है, यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. वन साइकिल मींस द स्टार्टिंग ऑफ द सिग्नल विद रिस्पेक्ट टू टाइम जीरो रीचिंग इट्स हाईएस्ट वैल्यू देन लोएस्ट वैल्यू एंड देन एट टाइम एट पॉइंट जीरो अगेन. मतलब एक साइकिल होता है कि जीरो लेवल वैल्यू से स्टार्ट करके अपने हाईएस्ट लेवल पे जाना, फिर लोएस्ट लेवल से वापस जीरो पे आना. दिस इज कॉल्ड वन साइकिल. मतलब सिग्नल अपने हाईएस्ट लेवल पे गया, फिर अपने लोएस्ट लेवल पे गया और वापस जीरो पे. दिस इज कॉल्ड वन साइकिल. मतलब आप इसको नहीं बोलते वन साइकिल कि बस सिग्नल अपने हाईएस्ट लेवल पे गया वापस जीरो पे आ गया, दिस इज वन साइकिल. नहीं नहीं नहीं, वन साइकिल मींस व्हेन द साइकिल when the value of the signal goes to its peak, then come back to zero, then goes to its lowest value and then again come back to zero. This is called one cycle. मतलब पहले सिग्नल अपनी हाईएस्ट वैल्यू पे जाए, उसके बाद लोएस्ट वैल्यू से वापस जीरो पे आए, दिस इज कॉल्ड वन साइकिल. तो अब जैसे दिस इज वन साइकिल, अब उसके बाद दिस इज सेकेंड साइकिल, this is third cycle. So signal apni highest value se lowest value ke baad zero, this is called one cycle. So period can be defined as the time taken to complete one cycle and it can be measured in seconds. The third characteristic of the analog signal is frequency. To ab humne do cheeze already discuss kar li. Kaun si cheeze discuss kari? तो अपना ग्राफ फिर से जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं. एक्स एक्सिस पे है हमारे पास टाइम
और वाई एक्सिस पे है हमारे पास एम्पलीट्यूड, या उसको हम वैल्यू भी बोल सकते हैं. तो द लेवल ऑफ द सिग्नल एट द गिवन टाइम इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड एंड टाइम टेकन टू कंप्लीट वन साइकिल इज कॉल्ड अ पीरियड. अब साइकिल क्या होता है हम डिस्कस कर चुके हैं. नाउ द फ्रीक्वेंसी कैन बी डिफाइंड एज नंबर ऑफ साइकिल्स फ्रॉम अ गिवन पॉइंट इन पर यूनिट ऑफ टाइम. तो मींस सपोज कीजिए दिस इज द गिवन पॉइंट. एक गिवन पॉइंट से कितने साइकिल पास हुए पर यूनिट टाइम, मतलब बेसिकली इन वन सेकेंड इट इज मेजर्ड इन. तो वन सेकेंड को लेके चलते हैं हम टाइम. तो एक सेकेंड में कितने पीरियड्स कंप्लीट हुए, मींस कितने साइकिल्स कंप्लीट हुए इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. नंबर ऑफ साइकिल्स फ्रॉम अ गिवन पॉइंट इन वन सेकेंड इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. नंबर ऑफ साइकिल फ्रॉम अ गिवन पॉइंट इन वन सेकेंड. तो सपोज कीजिए ये था गिवन पॉइंट, ठीक है जी. तो ये साइकिल, इतने साइकिल जो हैं, ये तीन साइकिल, एक दो और टू एंड हाफ हुए बेसिकली. तो ये जो टू एंड हाफ साइकिल्स हुए एक सेकंड में इस पॉइंट से पास हुए, तो हम इसकी फ्रीक्वेंसी कहेंगे 2.5 हर्ट्ज. द फ्रीक्वेंसी इज मेजर्ड इन हर्ट्ज. अगर फ्रीक्वेंसी है 1 हर्ट्ज, सो इट मींस वन साइकिल फ्रॉम अ गिवन पॉइंट. अगर फ्रीक्वेंसी है 2 हर्ट्ज, इट मींस 2 साइकिल्स फ्रॉम अ गिवन पॉइंट इन 1 सेकंड. अगर है 1000 हर्ट्ज, देन इट मींस 100 साइकिल्स फ्रॉम गिवन पॉइंट इन 1 सेकंड. दिस इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. द फोर्थ इज फेज. नाउ द फेज कैन बी डिस्क्राइब्ड एज और रेफर्स टू द पोजीशन of the waveform relative to the time zero. Relative मतलब wave का angle क्या है with respect to time zero. मतलब जो आपका signal किस point से start हो रहा है उसका angle. Angle अब measure कहाँ से करना है, with respect to time zero, जहाँ से वो start हो रहा है. This is called phase and this phase can be of four types. अब ये देखिए, अब यहां से आपको क्लियर हो जाएगा बहुत अच्छे तरह से. सिग्नल यहां पे स्टार्ट हुआ विद रिस्पेक्ट, अब यहां पे है टाइम जीरो. सिग्नल कहां से स्टार्ट हुआ, टाइम जीरो पे. अब टाइम जीरो से इसका एंगल क्या है, तो एंगल ये है एंगल जीरो एंगल. दिस इज कॉल्ड जीरो शिफ्ट, फेज शिफ्ट. अब दूसरे पे आइए, विद टाइम रिस्पेक्ट टू जीरो यहां से सिग्नल स्टार्ट हुआ और ये कितना एंगल है 90 डिग्री. दिस इज कॉल्ड 90 डिग्री फेज शिफ्ट. आप तीसरे पे आइए कि आपका जो सिग्नल है यहां से स्टार्ट हुआ तो ये बिल्कुल उल्टा, दिस इज कॉल्ड 180 फेज शिफ्ट. एंड फोर्थ फेज शिफ्ट इज कॉल्ड 270 फेज शिफ्ट, जहां पे आपका जो सिग्नल है विद टाइम विद रिस्पेक्ट टू टाइम जीरो इज स्टार्टिंग एट द 270 डिग्रीज. दिस इज कॉल्ड 270 डिग्री फेज शिफ्ट. तो चार करेक्टरिस्टिक्स कौन से हुए एनालॉग फॉर्म के, एम्पलीट्यूड, द हाइट ऑफ द सिग्नल एट द गिवन टाइम, पीरियड, द टाइम रिक्वायर्ड टू कंप्लीट द वन साइकिल. और साइकिल क्या होता है, जीरो से स्टार्ट करके हाईएस्ट लेवल फिर लोएस्ट लेवल वापस जीरो. सो द टाइम टेकन टू कंप्लीट वन साइकिल इज कॉल्ड पीरियड. देन नंबर ऑफ साइकिल्स फ्रॉम अ गिवन पॉइंट इन वन सेकेंड इज कॉल्ड फ्रीक्वेंसी. एंड द एंगल, the phase that describes the position of the waveform relative to time zero is called phase shift. Zero phase shift, 90 degree, 180 and 270 degree phase shift. Talking about the advantages of the analog signal, there are four main advantages of the analog signal. So, सबसे पहली जो advantage है, it is best suited for the transmission of audio and video. It requires less bandwidth. Analog systems are readily placed around the world. Readily placed means जो आपके आसपास exist करता है signal वो basically analog है. जैसे आप बात करते हो, your voice, this is analog in nature.
तो ये रेडिली प्लेस होता है फॉर द वर्ल्ड. एंड द फोर्थ एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट एडवांटेज इज द एनालॉग सिग्नल इज लेस प्रोन टू द नॉइस. इट्स लेस ससेप्टेबल टूवर्ड्स द नॉइस. इस पे नॉइस का असर कम होता है एज कंपेयर टू द डिजिटल सिग्नल. अब वो असर कैसे कम होता है, वी विल बी डिस्कसिंग इन द डिजिटल सिग्नल दैट. The next is digital signal. The digital signal is a discrete form. We have only two values, one and zero. और मतलब हमारे पास सिर्फ दो values ही होती हैं. Now you can observe this from the diagram. Again on the x-axis we have the time, and on y-axis we have the values. And you can observe that we have only two types of value, one and zero. And the value is shifting very fastly. Instantaneous है बिल्कुल. One से आप directly zero पे चले गए, zero से आप directly one पे चले गए. लेकिन analog signal में ये बहुत smoothly हो रहा था, क्योंकि आप one से zero directly नहीं जा रहे थे, वहां पे उसके बीच में infinite values हो सकती हैं. The one represents the positive signal voltage and zero represents the no और जीरो वोल्टेज. तो ये दो ही वैल्यूज होती हैं डिजिटल सिग्नल में, एक को हम बोलते हैं वन और दूसरे को हम बोलते हैं वेव. और इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, स्क्वायर वेव्स. नाउ टॉकिंग अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डिजिटल सिग्नल, डिजिटल सिग्नल के दो ही कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं मेनली, बिट इंटरवल और बिट रेट. नाउ बिट इंटरवल कैन बी डिफाइंड एज टाइम रिक्वायर्ड टू ट्रांसमिट वन सिंगल बिट. एक सिंगल बिट को ट्रांसमिट करने के लिए जो टाइम लगता है उसको हम बोलते हैं बिट इंटरवल. जैसे सपोज कीजिए वन को ट्रांसमिट करने के लिए आपको कितना टाइम लगा, लेट से 1 मिली सेकेंड. तो बिट इंटरवल क्या हो गया, 1 मिली सेकेंड. एक बिट को ट्रांसमिट करने के लिए कितना टाइम लगता है, सो दिस इज 1 बिट एंड दिस इज द टाइम. वही चीज सेम रहेगी. तो ग्राफ में एक्स एक्सिस पे है हमारे पास टाइम, और आप देख सकते हो दिस इज द टाइम दैट इज टेकन बाय 1 बिट. तो एक बिट को ट्रांसमिट करने के लिए कितना टाइम लगा, दिस इज कॉल्ड बिट इंटरवल. एंड बिट रेट कैन बी डिफाइंड एज नंबर ऑफ बिट्स इन 1 सेकेंड. तो पहले बिट इंटरवल था कि एक बिट को ट्रांसमिट करने के लिए कितना टाइम लगा, और बिट रेट क्या होता है कि एक सेकंड में आपने कितने बिट्स को ट्रांसमिट किया, या आपके एक सेकंड में कितने बिट इंटरवल थे, दैट इज कॉल्ड बिट रेट. एंड बिट रेट इज ऑलवेज मेजर्ड इन बिट्स पर सेकेंड. एंड अदर यूनिट्स आर किलोबिट्स, megabits and gigabits per second. So these are the two main characteristics of the digital signal. Now talking about the advantages of the digital signal, digital signal ki advantages kya hoti hain, it is the best suited for the transmission of digital data. Kyunki computer jo hai it is a digital device, ye data produce karta hai in a digital form, the form of 0 and 1. And this to aapko transmit karne ke liye digital data ko pehle digital signal mein convert karna padega. To jo digital signal hai that is best suited to transmit the digital data. Now it can be easily compressed, iska size hum easily compress kar sakte hain, size reduce kar sakte hain as compared to analog signal. Kyun reduce kar sakte hain easily, kyunki do hi values hain. और एनालॉग में तो हमारे पास वी कैन हैव इनफाइनाइट नंबर ऑफ वैल्यूज, देन इट कैन इजीली बी इनक्रिप्टेड एज कंपेयर टू द एनालॉग सिग्नल को इनक्रिप्ट करना इट्स अ हेडेक, कॉम्प्लेक्स एल्गोरिथम्स आर रिक्वायर्ड. लेकिन इसमें दो ही वैल्यूज हैं, इट्स रादर सिंपल. एंड द डिवाइसेस यूज्ड फॉर डिजिटल सिग्नल आर मोर कॉमन एंड लेस एक्सपेंसिव. डिजिटल सिग्नल को ट्रांसमिट करने के लिए कॉमन डिवाइसेज यूज होते हैं और इनकी कॉस्ट कम है, क्योंकि कंप्यूटर इज बेसिकली अ डिजिटल डिवाइस. एंड इट ऑल्सो प्रोवाइड्स अ बेटर क्लैरिटी, दैट इज बिकॉज आपके पास दो ही वैल्यूज हैं, जीरो और वन.
तो अभी ये दीज आर द एडवांटेजेस. तो अब बात करते हैं कि कौन सा बेटर है, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत माइंड में आता है कि भाई डिजिटल सिग्नल और एनालॉग सिग्नल इनमें से बेटर कौन सा है. तो दोनों की अपनी एडवांटेजेस हैं, दोनों की अपनी डिसएडवांटेजेस हैं. बट अब कौन सा आप ट्रांसमिट कर, कौन सा आप यूज करोगे, ये बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है. अब जैसे आप थोड़ा पुराने टाइम की बात लेते हैं, तो हम क्या करते थे, टेलीफोन लाइंस को यूज करते थे एज अ ट्रांसमिशन मीडिया. तो टेलीफोन जो लाइन थी वो थी, वॉइस को कैरी करती थी, वो थी एनालॉग इन नेचर. क्योंकि वो एनालॉग थी नेचर में, तो आप एनालॉग ट्रांसमिशन मीडिया पे डिजिटल सिग्नल को ट्रांसमिट ही नहीं कर सकते, ये तो गड़बड़ हो जाएगी. उसके लिए आपको अलग से टेक्नोलॉजीज यूज करनी पड़ेंगी. जैसे नई टेक्नोलॉजी जो हम यूज करते हैं, दैट इज DSL, वो बिल्कुल अलग कॉन्सेप्ट है, उसके लिए अलग हार्डवेयर यूज होता है. तो नॉर्मली अगर आपके पास जो सिग्नल है वो डिजिटल है और ट्रांसमिशन मीडिया है जो वो एनालॉग है, तो आप डिजिटल सिग्नल को सबसे पहले एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करोगे, तभी आप ट्रांसमिट करोगे. अगर आप लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन यूज कर रहे हो तो आप यूज करोगे एनालॉग सिग्नल को. लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन में एनालॉग सिग्नल इज बेटर चॉइस. और अगर आपको ज्यादा रेट डेटा रेट्स चाहिए तो डिजिटल सिग्नल इज अ बेटर चॉइस. हाँ, अगर आपने ऐसी जगह पे कंप्यूटर नेटवर्क एस्टेब्लिश किया है जहां पे बहुत सारी नॉइस सोर्सेज हैं, तो हमने ये डिस्कस किया था कि एनालॉग सिग्नल इज लेस ससेप्टेबल टूवर्ड्स द नॉइस, इस पे नॉइस का असर कम होता है. And the digital signal is much more susceptible towards the noise. It is much more prone to the noise. तो एक ऐसा एरिया जिसमें आपके पास नॉइस के सोर्सेज बहुत ज्यादा हैं, तो वहां पे आप एनालॉग कम्युनिकेशन इज अ बेटर चॉइस. अब पॉइंट ये है जी, ये क्या चीज हुई कि एनालॉग पे इसका असर कम क्यों होता है नॉइस का और डिजिटल पे ज्यादा क्यों होता है. So this is very simple calculation. अब देखिए, तो हम ये मान के चलते हैं कि this is the source of a noise. ये noise है कोई और उसका source है. तो मान लीजिए यहां से दोनों signals pass हो रहे हैं, digital signal और analog signal. तो अब हम ये कह रहे हैं कि analog पे noise का असर कम होगा और digital पे signal noise का असर ज्यादा होगा. अब ये क्यों, ऐसा क्यों, अब वो देख लेते हैं. क्योंकि अब ये है डिजिटल सिग्नल, क्योंकि इसमें हमारे पास दो ही लेवल्स हैं, 1 and 0. ठीक हो गया जी, क्योंकि आपके पास अब दो ही लेवल्स हैं, 1 and 0. तो अगर इस पे नॉइस आएगी तो 1.7 में तो चेंज होगा नहीं, 0.6 में तो चेंज नहीं होगा, ये डायरेक्टली किसमें चेंज हो जाएगा, 0 में. तो इट मींस आपका एक्चुअल डेटा था 1 और नॉइस से वो चेंज हो गया 0 में, तो एरर कितनी आ गई, 1. सो दिस इज द एक्चुअल वैल्यू. नॉइस के बाद उसका जो वैल्यू है वो ये हो गया, और एक्चुअल जो पहले वैल्यू थी और नॉइस के बाद जो वैल्यू आ गई उसमें डिफरेंस कितना आ गया, 1 का. तो मतलब डेटा टोटली चेंज हो गया, 1 से 0 हो गया, 0 से 1 हो गया, क्योंकि दो ही वैल्यूज हैं. लेकिन एनालॉग सिग्नल में क्या होगा, अब सपोज कीजिए दिस इज एनालॉग सिग्नल और अब यहाँ पे आई नॉइस. अब मान लीजिए उस टाइम पे जब नॉइस आई वहां पे वैल्यू थी 1. अब नॉइस आने से क्या हुआ, वैल्यू थोड़ी सी रिड्यूस हो गई, वो 1 से रिड्यूस होके हो गई, वो पॉइंट, लेट से 0.8, क्योंकि इसमें तो 0.8 हो सकती है ना, क्योंकि एनालॉग सिग्नल में तो वो इनफाइनाइट नंबर ऑफ वैल्यूज हो सकती हैं. तो वो 1 थोड़ी डायरेक्टली 0 पे थोड़ी, हाँ 0 पे भी हो सकती है, इट डिपेंड्स अपॉन द नॉइस. मोस्टली क्या होता है, वो अपना थोड़ा सा स्ट्रक्चर नॉइस के कारण चेंज कर लेगी. तो एक्चुअल था डेटा 1, नॉइस के बाद सिग्नल हो गया 0.8, तो इन दोनों का डिफरेंस क्या आया, 0.2. तो एरर कितनी है एनालॉग सिग्नल में, 0.2, लेकिन डिजिटल सिग्नल में एरर कितनी थी, 1. क्योंकि एनालॉग सिग्नल में बहुत सारी वैल्यूज होती हैं,
इसीलिए उस पे नॉइस का जो जो नॉइस का इफेक्ट है या अफेक्ट है वो कम पड़ता है. लेकिन डिजिटल सिग्नल में सिर्फ दो वैल्यूज होती हैं, उस पे थोड़ी सी नॉइस से भी आपका पूरा सिग्नल चेंज हो जाता है. तो आप एनालॉग सिग्नल अच्छा है कि डिजिटल सिग्नल अच्छा है? दोनों अच्छे हैं, दोनों बहुत अच्छे हैं. अब कौन सा यूज करोगे ये डिपेंड करता है कि आपका ट्रांसमिशन मीडिया कौन सा है, आपकी रिक्वायरमेंट कैसी है, आपने लॉन्ग कम्युनिकेशन करनी है, शॉर्ट कम्युनिकेशन करनी है, आपको हाई डेटा रेट्स चाहिए या लो डेटा रेट से आपकी बात बन सकती है, जिस एरिया में आप नेटवर्क इस्टेब्लिश कर रहे हो वहाँ पे कितनी नॉइस है. तो ये सारी चीज़ें डिसाइड कंसिडर करने के बाद ही आप सिग्नल टाइप ऑफ सिग्नल चूज़ करोगे. लेकिन आजकल कॉमनली हमारी ज़्यादा रिक्वायरमेंट है स्पीड की, तो फॉर द स्पीड डिजिटल सिग्नल आर बेटर. नाउ द ट्रांसमिशन ऑफ द डिजिटल सिग्नल, आप डिजिटल सिग्नल को कैसे ट्रांसमिट कर सकते हो? देयर आर टू मेथड्स टू ट्रांसमिट द डिजिटल सिग्नल. द फर्स्ट इज बेसबैंड ट्रांसमिशन एंड द सेकेंड इज ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन. तो चलिए अब ये डिस्कस करते हैं बेसबैंड ट्रांसमिशन क्या होती है और ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन क्या होती है. सो इन बेसबैंड ट्रांसमिशन वी डोंट नीड टू कन्वर्ट द डिजिटल डेटा इनटू या डिजिटल सिग्नल इनटू द एनालॉग सिग्नल. तो अब क्या होगा, कंप्यूटर ने जो डेटा जनरेट किया वो है डिजिटल, हम इसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर लेंगे. डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करने के बाद योर ट्रांसमिशन मीडिया इज डिजिटल, तो हम डिजिटल सिग्नल को डायरेक्टली ट्रांसमिट कर देंगे ओवर द डिजिटल ट्रांसमिशन मीडिया. दिस टाइप ऑफ ट्रांसमिशन इज कॉल्ड बेसबैंड ट्रांसमिशन. मतलब आपने डेटा को कन्वर्ट किया सिग्नल में, डिजिटल सिग्नल में, और डिजिटल सिग्नल को डायरेक्टली ट्रांसमिट कर दिया ओवर द ट्रांसमिशन मीडिया, क्योंकि आपका जो चैनल है ट्रांसमिशन मीडिया है, दिस इज डिजिटल इन नेचर. तो ट्रांसमिटिंग द डिजिटल सिग्नल ओवर द डिजिटल ट्रांसमिशन मीडिया इज कॉल्ड बेसबैंड ट्रांसमिशन. नाउ दिस बेसबैंड ट्रांसमिशन रिक्वायर्स अ लो पास चैनल फॉर द ट्रांसमिशन. अब लो पास चैनल कौन सा होता है, जिसकी जो बैंडविड्थ है वो स्टार्ट होती है जीरो से, उसको हम बोलते हैं लो पास चैनल. और ब्रॉडबैंड में हम यूज करते हैं बैंड पास, वो आगे देखते हैं कि वो क्या चीज होती है. सो सेकंड टाइप ऑफ ट्रांसमिशन नो टेक्नोलॉजी यूज्ड टू ट्रांसमिट द डिजिटल डेटा इज कॉल्ड ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन. ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन में क्या होता है कि कंप्यूटर ने डेटा जनरेट किया डिजिटल, उसको हमने डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट किया. अब डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करने के बाद वी कैन नॉट ट्रांसमिट दैट डिजिटल सिग्नल ओवर द ट्रांसमिशन मीडिया, क्योंकि जब जो हमारा मीडिया है दैट इज एनालॉग इन नेचर. तो अब हमें डिजिटल सिग्नल को कन्वर्ट करना पड़ेगा एनालॉग सिग्नल में, फिर हम एनालॉग सिग्नल को ट्रांसमिट करेंगे ओवर द ट्रांसमिशन मीडिया. सो वेयर वी नीड टू कन्वर्ट द डिजिटल सिग्नल इन टू द एनालॉग सिग्नल फॉर ट्रांसमिशन, दैट टाइप ऑफ ट्रांसमिशन इज कॉल्ड broadband transmission, and the broadband transmission uses the bandpass channel. So bandpass channel में आपकी जो bandwidth है, जो आपकी frequency है, वो कभी zero से start नहीं होती. तो दोनों में clear cut सा difference है. Difference क्या है? Baseband transmission में आप क्या करोगे? Data को डिजिटल डेटा को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर दोगे और उस डिजिटल सिग्नल को ट्रांसमिट कर दोगे डायरेक्टली. लेकिन ब्रॉडबैंड में क्या होगा, डिजिटल डेटा को आप डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करोगे, फिर डिजिटल सिग्नल को आप कन्वर्ट करोगे एनालॉग सिग्नल में, फिर आप ट्रांसमिट करोगे और दूसरी टाइप पे ये वापस सारा प्रोसेस परफॉर्म होगा. This type of transmission is called broadband transmission. So, आज जो हमने discuss करा, signal. Signal क्या होता है? Signal is a function that conveys the information of an event. और उसके structure के हिसाब से वो दो तरह का form हो सकता है, sine wave and square wave.
साइन वेव की फॉर्म में हो सकता है जिसमें वैल्यूज कॉन्टिन्यूसली चेंज करती है, स्केयर वेव की में हो सकता है जिसमें सिर्फ दो ही वैल्यूज होती हैं. इन कंप्यूटर नेटवर्क्स द डेटा इज एक्सचेंज इन द फॉर्म ऑफ सिग्नल. आप डेटा को सिग्नल में कन्वर्ट करते हो टू ट्रांसमिट फ्रॉम वन कंप्यूटर टू द अदर कंप्यूटर. एंड इन कंप्यूटर नेटवर्क सिग्नल कैन बी इलेक्ट्रिकल पल्सेस, इट कैन बी इन द फॉर्म ऑफ लाइट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स डिपेंडिंग अपॉन द ट्रांसमिशन मीडिया. अगर आप ट्विस्टेड पेयर केबल यूज कर रहे हो या क्वेक्सियल केबल यूज कर रहे हो तो जो आपका जो आप सिग्नल यूज करोगे वो इलेक्ट्रिकल यूज करोगे. अगर आप फाइबर ऑप्टिक्स यूज कर रहे हो तो आप लाइट को यूज करोगे एज अ सिग्नल. एंड इफ यू आर यूजिंग द वायरलेस मीडिया देन आपका जो सिग्नल होगा दैट विल बी इन द फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स. सिग्नल कैन बी ऑफ टू टाइप्स, एनालॉग एंड डिजिटल. एनालॉग सिग्नल में आपका जो सिग्नल है उसकी वैल्यू कॉन्टिन्यूसली चेंज करती है विद रिस्पेक्ट टू टाइम. टाइम के साथ आपकी वैल्यूज हैं जो वो कॉन्टिन्यूसली चेंज करती हैं. और वैल्यूज कितनी हो सकती हैं? इनफाइनाइट. मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एनालॉग सिग्नल के एम्पलीट्यूड, द हाइट ऑफ द सिग्नल एट द गिवन टाइम इज कॉल्ड एम्पलीट्यूड, द पीरियड द टाइम रिक्वायर्ड टू कंप्लीट वन साइकिल इज कॉल्ड पीरियड. Time to complete one cycle, and one cycle means starting from zero, highest value, then going to the lowest value, and coming back to the zero is called one cycle. And the time required to complete one cycle is called period. The number of cycles per second is called frequency, and it is measured in hertz. Phase is the angle or the position of the wave relative to time zero. Relative to time zero, जो starting wave है उसका angle क्या है with respect to time zero? It can be of four types: zero phase, 90 degree, 180, 270. With respect to time zero, मतलब जब signal start हो रहा है उसका angle, उसको बोलते हैं phase. ये चार तरह की हो सकता है. Advantages हमने discuss करी. एनालॉग सिग्नल की सूटेड फॉर द ऑडियो एंड वीडियो रेडिली, लेस बैंडविड्थ, लेस प्रोन टू द नॉइस, लेस ससेप्टेबल टूवर्ड्स द नॉइस. फिर हमने डिजिटल सिग्नल की बात करी, दो ही वैल्यूज होती हैं जीरो एंड वन, दो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, बिट रेट, द टाइम रिक्वायर्ड टू ट्रांसमिट वन बिट, द बिट रेट कैन बी डिफाइंड एट नंबर ऑफ बिट्स पर सेकेंड, एंड द यूनिट यूज फॉर द बिट रेट इज बिट्स पर सेकेंड. फिर हमने एडवांटेज डिस्कस करी, डिसएडवांटेज डिस्कस करी दोनों की. फिर हमने देखा कि ट्रांसमिशन कैसे कर सकते हैं डिजिटल सिग्नल की, बेस बैंड और ब्रॉडबैंड ट्रांसमिशन दोनों में डिफरेंस क्या है. डिजिटल सिग्नल को अगर आप डायरेक्टली ट्रांसमिट कर सकते हो ट्रांसमिशन मीडिया पे तो बेस बैंड, अगर डिजिटल सिग्नल को कन्वर्ट करना पड़ रहा है एनालॉग सिग्नल में तो ब्रॉडबैंड. सो दैट्स ऑल अबाउट टुडेज सेशन. Thank you very much for joining. Have a very nice day. Thanks a lot.